यह दादी व्हीलचेयर पर बैठकर खाना खा रही थी। तभी भैंस दादी को लेकर भागने लगता है। दादी चिल्लाने लगती है। तभी दादी की पोती यह सब देख लेती है और डंडा लेकर भैंस के पीछे पीछे दौड़ने लगती है। तभी ये सभी गांव वाले गेहूं काट रहे होते हैं। ये सभी लोग देखते हैं कि दादी को भैंस लेकर भागने लगता है। फिर यह सभी गांव वाले भैंस के पीछे पीछे दौड़ने लगते हैं। तभी भैंस दादी को और सभी गांव वालों को रोककर गांव की तरफ दिखाता है। अचानक गांव में पहाड़ टूटकर सारा पत्थर गांव पर ही गिरकर सारा घर टूट जाता है। फिर दादी हंसने लगती है। फिर सभी लोग भैंस को धन्यवाद बोलते हैं। फिर किसी ने भी भैंस के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।